क्या आप भी ऐसा सोचते हो कि हिचकी किसी की याद करने से आते हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि हिचकी आपके पेट के ऊपर डायाफ्राम के सिकुड़ने की वजह से होता है। ये डायाफ्राम ऊपर नीचे होकर आपको सांस लेने में मदद करती है और इसकी वजह से ही आपके गले का ग्लॉटिस मसल खुलता है और बंद होता है। लेकिन कभी कभी आपके जल्दी खाना खाने की वजह से डायाफ्राम के नीचे का स्टमक फूल जाता है, जिससे डायाफ्राम एबनॉर्मल तरीके से मूवमेंट करने लगती है, जिससे ग्लॉटिस मसल भी नॉर्मली ओपन और बंद नहीं होती और इसी वजह से ऑक्सीजन इनहेल नहीं हो पाती और हमारा हिकअप जैसा साउंड निकलता है।